हाय एवरीवन, फिर से एक नया वीडियो पर आप सभी को स्वागत है। दोस्तों, ये बाईसाइकिल का रियर का हॉब है। हॉब का गोली बियरिंग ख़राब हो गया, इसीलिए इसको खोल के हम इसका अंदर से गोली निकाल के बियरिंग निकाल के फिर हम नया गोली इसमें लगाएंगे। तो दोस्तों चलिए कैसे लगाते हैं। एक्सेल की सारे बोर्ड को हम खोल लिया। खोलने का बाद दोस्तों हम इसको क्या करेंगे, इसका अंदर से जितना भी टूटा हुआ गोली है सारे गोली को हम निकाल देंगे एक एक करके। निकालने का बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, इसका अंदर का जो ग्रीज ब्रिज लगा हुआ है उसको हम कपड़े लगा के अच्छी तरह सफाई कर लेंगे। सफाई करने का बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, ये एक्सेल को भी हम थोड़ा मिट्टी का ऑयल देके इसको भी सफाई करके सूखा कपड़े से इसको सफाई कर दिया। उसके बाद हमने ग्रीज अच्छे से लगा दिया। ग्रीज लगाने के बाद एक गोली ले लिया, 1/4 का गोली। दोस्तों गोली लेने का बाद एक गोली आराम से अंदर लगा दिया। लगाने का बाद दोस्तों एक्सेल को पहना दिया। पहनाने का बाद दोस्तों बियरिंग लगाना कंप्लीट हो गया। तो दोस्तों हमारी वीडियो कैसे लगे कमेंट करके बताएं।